الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لا محدود درود پاک صاحب الاولاد امام الانبیاء حبیب کبریا شافع روز جزا جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پاک برگہ عالیہ دے اندر درود و سلام دا نظرانہ پیش کرنے تو بعد نہایت واجب الاحترام موزز سامعین کرام مہمانان گرامی بانیان محفل بھائی محمد عامر سہیل صاحب اور انہوں دے برادران اور بھائی محمد سلیمان صاحب اج دی یہ پاکیزہ ببرکت محفل پاک مرحوم مغفور ماسٹر منظور حسین دے شال ثواب بندر انہاں قاد پذیر ہے سالانہ محفل پاک دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ماسٹر صاحب دے درجات میں بلند فرمائے بخشش اور مغفرت فرمائے میں قرآن مجید چو خرم بھائی نقیب محفل ادیب ملت خرم شہزاد صاحب تشریف فرمانے قرآن مجید چو اس پہلی سورت چو کو جائتا تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے سورت فاتحہ بس تقریر اتنی ہے کی ہونی ہے اللہ کرے ایک کی گل ہونی ہے تو اس گل دی سمجھ آگئی تھوڑا میرا کم ہو جانا ہے ان دے اندر ملاد بھی آ جانا ہے تو عیسال ثواب بھی آ جانا ہے انشاءاللہ تعالی اے سورت دے بڑے فضائل ہیں بڑی فضیلت ہے مفسرین نے دس دس بارہ بارہ کتابیں ایک سورت دی شرح وچ لکھی ہیں الحمدللہ رب العالمین اور کچھ پڑھ دیں سلیمان بھائی تے کچھ پڑھ کے بھی محروم رہ دیں کچھ پڑھ دیں تے کچھ پڑھ کے بھی اس تو محروم رہ دیں اس دی فضیلت کتنی ہے نمازیں کتنی فرض ہیں بولو پانچ نمازیں فرض نے تے ہر رکعت فاتحہ ہر رکعت اندر فاتحہ تہجد پڑھتے فاتحہ چاشت پڑھتے فاتحہ اوابیل پڑھتے فاتحہ اشراق پڑھتے فاتحہ ہاں جی پتہ لگا ہر رکعت وچ فاتحہ ہے فاتحہ نہیں تے نماز نہیں فاتحہ نہیں تے نماز نہیں دی اگر فاتحہ نہ ہوئے تو عبادت نہیں تے جس مرحوم واسطے فاتحہ نہ ہوئے تیگن توڑے اپنے نصیب ہیں جے فاتحہ نماز اچنا ہوئے تو نماز نہیں آفی صاحب تے جس مردہ واسطے جس مرہوم واسطے فاتحہ نہ ہوئے ان دی بخشش نہیں تے ذہن اچھا ان دی بخشش نہیں نصیب بالا ہوندہ ہے شیطان پتہ کنی واری رویا ہے شیطان کنی میری رویا ہے چار دفعہ کتنی دفعہ زفر بھائی
चार दफा शैतान वाह वैला करके उच्चा उच्चा शिकार पा के रोया। क्यों रोया? पहली दफा तो उदो रोया जो अल्लाह फरमाया वनफख्तु फीही मिर रूही फकउ लहू साजिदीन के नु सजदा करो सजदा करो आदम अलैहि सलाम नु ते शैतान आकड़िया रहा ते पता लगा जेड़ा आकड़िया रहे ओनु रोना पंदा जेड़ा आकड़े च रहे ओनु रोना पंदा है। ओंदे हिस्से विच रोना जरूर है क्योंकि आकड़ा जो है ते आकड़ वाले बंदे विच सदके जावां तकब्बर हुंदा है ते जिंदे विच तकब्बर होवे मुड़ ओनु रोना भी पंदा है। शैतान नु रोना पिया पहली दफा ते उदों जदों अल्लाह फरमाया कि कर मेरे आदम नु सजदा ते शैतान आख्या इन्ना इल्म मेरा एदा वड्डा मैं फरिश्तियां दा इमाम मैं बैतुल मामूर दा खतीब मैं इन्ना फरिश्तियां दी सरदारी दा ताज मेरे सिर ते मैं झुक जावां है मिट्टी दे बने होए ने मैं झुक जावा मिट्टी दे बुत नूं मैं क्यों झुकां है ए नस ना पता कि यार दा आडर आ गया ए झुकना कोई आम झुकना नहीं फरमाया नहीं ना झुकया नहीं झुकया आकड़े च रहा ते आकड़े च रहण तो बाद अंजाम किने नूं पहुंचया अल्लाह ने लानत दा तौक उहदे गल विच पा के फरमाया चल दफा हो जा निकल जा तू लई ने तू की है तू लई ने निकल जा दफा हो जा बड़ा रोना पर निकल आया दुनिया ते रहा मैं बिल्कुल शार्ट पे करता नहीं तो एक एक गल ते बोलना ते काफी देर लग जाए दुनिया ते आया कुछ दिन रहा दिल की तस पिछला माहौल वेखावा पिछला देश वेखावा आप साहब मैं पीछे ओ जेड़ा छड़ के आया मैं कभी उदू फेरा मारा उड़ पिया ते जिथे जमीन दी हवा सता खत्म होई ना ते आसमान दी हवा फिजा शुरू होने लगी ते ज्यों दाखिल होने लगा अल्लाह हुक्म दिता फरिश्तो इनू दाखिल नहीं होने देना इन मार के काट छड़िया ते हुण हेठ ही रवे ये आसमान दी हवा फिजा अंदर नहीं आना चाहिदा मारिया कुटिया ते उदों भी बड़ा रोना उदों भी सुलेमान भाई बड़ा रोया चीखो पुकार कीती सारे छटुंगड़े आ गए निक्के शैतान भी और एक वड्डा शैतान हुंदा ते मुड़ नाल हुंदे निक्के शैतान भी हुंदे ने जिहड़े हुंदे अखे लगण वाले हुंदे तवज्जो है तुहाडी अपने गुरु नु वेख के बजे तो रोंदा पिया ते आके आखन लगे गुरु जी की होया उसा कहा तुसी थानू की पता जिन्ने मैनू उरे लगे जिन्ने मैनू लित्तर लगे ने उसा कहा ते लगे क्यों जिन्ने मेरा दिल कीता मैं उतली हवा फिजा अर्श दा मुआयना करावा आसमान वेखावा ते अगो फरिश्तियां फुटे आ उन नहीं कुटे आ जेड़े कदी मेरे होंदे आ तवज्जो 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 उन नहीं कुटे आ जेड़े कदी मेरे ताबे होंदे आ मेरा हुक्म हुंदा ते ओ मन लैंदे आ ना नहीं कुटिया ते त्री वारी कदों रुना जदों आ चन चढ़िया तवज्जो जरा त्री वारी उदों रोया जदों आए कला केड़ा चंद ये तो अगे भी चढ़दा रहंदा केड़े चंद रोया जदों माहे रबी नूर दा चन चढ़िया हैं ते जदो ए चन चढ़िया ना ते इस जनाब सिर ते बां धर ली ते रोवण लग पिया ते छतुंगड़े आ गए उन्हें पुछया गुरु जी हुण की होया ने उस आख्या हुण ते बेड़ा बुड गया हुण ते बेड़ा गर्क हो गया क्यों जी आंदा जिन्ना ते मेहनत करनी आ कर कर करके वजा वजा के लै आवणे ते ओ नहीं जी करना ਉਹਨਾਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਖਣਾ ਹੈ ਸੋਹਣਿਆ ਰੱਬਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੀ ਮਾਫ ਕਰ ਜਾ ਹੈ ਇਹ ਤੀਸਰੀ ਦਫਾ ਪੈਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹਿਣਾ
मिनट रह गया उस जमात का टाइम हो जाना तो खत्म शरीफ भी पढ़ना है मुड़े शाले सवाब के प्रोग्राम है तो इम्तिहान नहीं लेना असर भी कजा नहीं करनी इंशाअल्लाह ताला तो मिनट सिर्फ रह गया तो तुम भी जरा 10 मिनट बोल लो काकू सुभान अल्लाह शैतान कहन लगा असी मेहनत कर दिया रहना है हुण ओह आण लगा वा फरमाया हुण साडी कीती करती मेहनत ते पानी फिर जाणे इना भुलदिया रहना है यार ने बख्शवा लेना इना ने भुलदिया रहना है असी भुलाउंदिया रहना है इना ने हिक्के वारी हाथ चुक के कहना है या अल्लाह यार दा सदका माफी दे माफी जबान ते होवेगी इलाम हो जाएगा जा मैं तेरिया सारिया खतावां होंदा ते इस तो पिया कि हुण मुड़ू बेड़ा बोड़ कि हुण तो गल ही ना रह गई ना अगे भुलदे आन ते हुण इना भुलना है ते मोड़ आ जाना ने मुड़ भुलना ने मोड़ आ जाना ने इना भुल भुल के आमदिया राणा है उस माफ कर दिया इना भुल भुल के आमदिया राणा है उस माफ कर दिया रहना है ते जे कोई अगा भी टुर गया कुरम भाई बोला मात श्री जे कोई अगा भी टुर गया ते उथे दो मजमे होने ने एक जनाब सज्जे एक जनाब खब्बे विच तुहाडा ते मेरा बाप हजरत आदम अली सलाम ने आउणा है अल्लाहु अकबर हदीस पाक अंदर आउंदा है जदों आदम अली सलाम ने सज्जे वेखणा है हस पैणा है जदों खब्बे वेखणा है आपने रो पैणा है अल्लाहु अकबर हजूर दी नजर पै जांदी है कोल आके कहंदे ने अब्बा रोंदे क्यों सज्जे वेख के हसदे क्यों सोने आया दरवी मेरी औलाद दरवी मेरी औलाद इस पासे भी मेरी औलाद सज्जे वेख के हसना वा एक कामयाब हो के आए ने जड़े खब्बे ने सारे गुनेगार ने इन्हां नूं वेख के रो पैना वा मेरी सरकार फरमान गए अब्बा जी रोवो ना ए जिनती तुसी रख लो जेड़े ने तुसी रख लो ऐ जेड़े पापी ने मैनू दे छड़ो मैं आपे ही बख्शवा लवांगा अल्लाहु अकबर मेरे पीरे बाऊ ने एवें ते नहीं फरमाया बे बिस्मिल्लाह आलम सारा हूँ हदों में हद है दुरूद नबी ते आया है जिस दाएड है पसारा मेरा कामिल बहू जिनू मिल गया नबी सहारा माश
माशाल्लाह माशाल्लाह नारा तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत दोवे हाथ बुलंद करके नारा तहकीक नारा हैदरी हैदरी आखो सुभान अल्लाह पता लगा इस महीने का चन वेख के कौन रुना सारे तो बोल पो जिन्हां दा इत्तफाक है इस गल ते कि इस महीने में सिर्फ शैतान ही रोंदा या शैतान दे शतूंगड़े रोंदे बाकी तो सारे हसते हैं अल्लाह अकबर निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल पता लगा रबीउल अव्वल दा चन नजर आया शैतान ने सिर ते बाँ रख ली कहन लगा पै लुटे गए मारे गए साड़ी मेहनत ते पानी फिर गया जिस मुहम्मद दा पढ़ लेना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमा ते ओंदे ते जन्नत वाजिब हो जानी उस ते जन्नत हो जानी है वाजिब भावे किसी गुनाहां दी वजह तू जहन्नम में चला भी गया उत्तन तक जन्नत ते जहन्नम दे दरवाजे बंद नहीं होने जितन तक एक कलमा पढ़न वाला जहन्नम में चला चिट्टे होवन वास्ते पता नहीं बोरे बोरे क्रीमां दे लाए आंदे ने किवें चिट्टे हो जाइए सदके जावां नहरे हयात च सोहणे गोता लवाणा ऐदू होणे आ जदों आवणे उदों काले होणे ते जदों आई टप्पणे उदों चिट्टे होणे हाय हाय सदके जावा ते शैतान रोवे ना ते करे शैतान रोना नहीं ते करना की है कि मैं ते मारिया गया मेहनत कर करके मैं थक जाना है ते मुहम्मद ने नजर पानी है बख्शे जाने ने मेरा ते जनाब उते हल लगना कोई नहीं दूजी गल इस रहमत दा सदका ते शैतान भी मंगया क्योंकि जदों ये निकलिया ना जन्नत विचु या आसमाना तो चिकिया गया है ना इंदे ते एक फरिश्ता मुसल्लत कीता गया जेड़ा सुबह भी एक इन मोक मारदा ते शाम में भी इन मोक मारदा बुखारी शरीफ दी हदीस जेड़ा सुबह मरिंदा ना मोक उस मोक दी इतनी पीड़ रंदी आ कि वो शाम तक रोंदा ही रंदा शाम तक की होंदा रंदा रोंदा रंदा ते जदों शाम दा टाइम होंदा ना मुड़ शाम होनी मुड़ मुक लगना उस मुड़ दम्मी तक ही रोंद रहना मुड़ जदों हुजूर आए तो हर पासे रहमत रहमत हर पासे चानन ही चानन हर पासे नूर ही नूर ते शैतान भी हाथ चाया ए जिस दोवां जहानां वास्ते रहमत ते मैं भी ते दोवां जहानां विच ही हां हाय हाय ओला मालिक दिन कदी इत्थे सिर्फ ए गल ना मंगदा कुछ होर भी मंग लैंदा ते रब इनकार कोई ना करना है हाथ चाहे त्यां दा या अल्लाह मैं भी तो दोवां जहानां विच ही आना बमार सल्ला कैला रहमतन लिल आलमीन ए मुहम्मद जो दोवां जहानां वास्ते पैगंबर ते रहमतन लिल आलमीन बन के आया है ते उन्हां जहानां विच मैं भी आ ते अल्लाह फरमाया तू सुका ना रह जा मैं तू भी मंग की मंगणे फरमाया या अल्लाह आ जेड़ा मौका ला ए हटा ला आ जेड़ा मौका ला ए हटा ला अपने महबूब दी आमद दा सदका ऐस तू मेरी जान छड़ा अल्लाह फरमाया जा आज तू बाद तेन मोक नहीं लगदा तू भी मेहनत करदा रहो तू करदिया करदिया थक जाना है उन्हें हाथ चाणा है मैं माफ कर हुण इत्थे एक नुक्ता है अर्ज मैं करना चाहना जे अगर शैतान हो ओके कोई गल पल्ले भी बन नहीं करो सानू डकदे ने कि ना नबी दा सदका मंगया करो ना नबी दा वसीला मंगया करो ओ जे नबी दा सदका शैतान नु मिल सकदा है
तवज्जो है हाफिज साहब, जे नबी दा सदका शैतान नु मिल सकदा है, शैतान महरूम नहीं नबी दे सदके तू, ते मुड़ नबी दा उम्मती किवें महरूम हो सकदा है? मुड़ असी किवें महरूम हो सकदे हैं? हकीकत बात है, जे नबी दी आमद दी खुशी वे शैतान मांग लवे, ते मुहम्मद दे आमद दी खुशी वे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद दी खुशी वे अल्लाह निजात दे छड़दा है। ते सुनिया तू भी कुम कुमे ला के ना बाजार सजा के ना यार दी आमद दी खुशी मना के आख्या कर, सोनिया रब्बा मुहम्मद दी आमद दा सदका मैनू माफ कर दे, तेरे गल करन दी देर है उदू माफी मिलन विच देरी कोई हैं? फिर माफी मिलन विच देर का ही नहीं। अर्ज मैं पे करदा त्री वेरी कदों रुन्ना है? जदों चन चढ़िया 12 रबीउल अव्वल, आ रबीउल अव्वल शरीफ दा हुण चौथी वेर ते आ जाइए। ये जो चार बारी रुन्ना है ते चौथी वेरी उदों रुन्ना है हुजूर जदों मेरे नबी ते सूरत फातिहा दा नज़ूल होया। जदों सूरत फातिहा दा आखरी बात, बस तकरीर खत्म। जदो सूरत फातिहा दा नज़ूल होया क्योंकि फरमाया सोनिया तेरी उम्मत दा काम है फातिहा पढ़ना। नहीं नहीं इम्तिहान ना लो भाई सुलेमान, मैं तुहाडा भाई हाँ ते घर दी गल है ते काफी टाइम हो गया हुण इस तों अगे ले जाना फिर ये भी साडी ज़िआदती है। आखो सुभान अल्लाह। तुसीं जदो सूरत फातिहा दा नज़ूल होया शैतान ने सिर ते बाह रख लई चुंगड़े, कहन लगे गुरु जी हुण की बने आई, कहन लगा तुसी नहीं जानदे जिहड़ी सूरत दा नज़ूल होया है कि अगर ये मुरदिया ते पड़ी जावे मुरदे दे गुनाह माफ, जे जिंदा पढ़ लवे ते जिंदा दे गुनाह माफ। अल्लाह अकबर, पता लगा जी अगर कबर ते खलो के पड़ी जावे ते कबर वाला बख्शिया गया। ते कोई ते इंज भी नहीं जेड़े कहंदे ने पढ़न दी लोड़ ही कोई नहीं, उन्हां नूं ऐ काई नहीं, उन्हां नूं पता जे पढ़ाया भी ते कोई नहीं बख्शेना। करकूत ही इंज ते करके मोया होया खिदर खिची साहब ने मुड़े शेर भी लिखिया, महरूम रही फातिहा खानी से कबर भी, महरूम रही फातिहा खानी से कबर भी, महरूम रही मुहम्मद को सजा है कि नहीं। एडा भी गुनागार होवे पर मुहम्मद दा गुस्ताख ना होवे, बेअदब ना होवे, रब्बे मुहम्मद दी कसम है जेडा भी गुनागार पापी हो के मरेगा खुदा दी कसम है सोना कबर विच आ जाना है, ऐवियां नूं भी सीने ला जाना। महरूम रही फातिहा खानी से कबर भी, महरूम रही फातिहा खानी से कबर भी, महरूम रही फातिहा खानी से कबर भी, गुस्ताख मोहम्मद को सजा है। झुकता नहीं सर मेरा खिजर शाहों के आगे, झुकता नहीं सर मेरा खिजर शाहों के आगे, झुकता नहीं सर मेरा खिजर शाहों के आगे, आका के आका के गुलामों में कोई हो भी जावे हथ चुक के कहंदा कि जे वेखां मैं
जे विखा मैं जे विखा मैं ए अमला मैं अर्ज कर रहा अच्छा जी जी सुभान अल्लाह जी अगे भी आने पे पढ़ी गए आला हजरत अज़ीम उल बरकत शाह इमाम अहमद रजा खान बरेली दा ताजदार फरमांदा ने जदो सोना जग ते आया धरती वस पई ते आला हजरत ने कलम चुकया ते फरमाया नारियों का देखा